बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सबको अपने चैनल मकबूल हुसैन ऑफिशियल में खुश आमदीद कहता हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट की जाती है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू विजिटर हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और घंटा ज़रूर दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, हम जानते हैं सबसे पहले गार कहते किसे हैं। गार कहते हैं एक ज़ेर ज़मीन किला को जो इतना बड़ा हो कि एक इंसान इसमें दाखिल हो सके। दुनिया में ऐसे कई मकामात हैं जहां पहाड़ों के दामन, दरिया और झीलों के किनारे और गैर आबाद जजीरों पर कई सौ मीटर लंबे और गहरे गार मौजूद हैं। इनमें से कुछ दरियाफ्त हो चुके हैं और यकीनन कुछ ऐसे भी होंगे जहां अभी तक इंसानी कदम पहुंच नहीं सके। गार आमतौर पर चट्टानों पर मौसमी असरात की वजह से अक्सर गहरी जमीन में तश्कील पाते हैं। अंदाजे के मुताबिक गारों की ज्यादा से ज्यादा गहराई 3000 मीटर तक होती है। तो दोस्तों, ये था गार का तारुफ के गार किसे कहते हैं। दोस्तों, नंबर 1 पर फिरायानकुन गार जो कि थाईलैंड में मौजूद है। थाईलैंड के इस गार तक पहुंचना हर किसी के लिए मुमकिन नहीं। इसकी वजह सादा सी है। सुनहरी और सब्ज रंगों की वादी के दामन में छुपी ये दुनिया की खूबसूरत तरीन गार तो है, मगर इसका रास्ता मुश्किल और मंजिल बहुत दूर है। शायद इसीलिए बहुत कम सियाह यहाँ का रुख करते हैं, मगर जिसने भी यहाँ का रुख किया उसे सिले में ऐसे नज़ारे देखने को मिले जिनकी रानाई से ज़िंदगी भर फैज़ उठाया जा सकता है। ये गार थाईलैंड के नेशनल पार्क में वाक़या है। ये 200 साल पहले इसी वक्त दरियाफ्त हुआ जब एक मुसाफिर तूफान से बचने के लिए पहाड़ के सिरे पर मौजूद गार के दहाने पर पहुंच गया। इस गार की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि थाईलैंड के कई बादशाह इस मुनफरिद गार को देखने आ चुके हैं। यहाँ मौजूद एक कदीम मंदिर भी तवज्जो का मरकज़ रहता है, जिसे देखने के लिए सुबह 10 बजे से 11 बजे का दरमियानी वक्त नहायत मुनासिब करार दिया जाता है। तो दोस्तों, फिरायानकुन गार थाईलैंड में मौजूद था, जो कि दुनिया का खूबसूरत तरीन गार जाना जाता है। दोस्तों, आज की ये वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो आप इसे ज़रूर लाइक और शेयर करें। मज़ीद इस तरह की मालूमाती और तफरीयाती वीडियोस हासिल करने के लिए मकबूल हुसैन ऑफिशियल चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करते हैं। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा।